तो कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं कि अच्छे होंगे। और देखिए उस खेत में कितना पक्षी हैं, आप लोग देख सकते हैं। देख लीजिए कितना अच्छा लग रहा है। वो कौन से पक्षी हैं आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा। देखिए कितना सारे बैठे हैं खेत में। जूम करके दिखा रहे हैं आप लोगों को। बगुला है ये सब।